أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيد الأولين والآخرين إمام المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون صلوات الله एक मर्तबा और बुलंदतर सलावत बिरादरान अजीज मदरसा हुसैनी की ये क्लासें बड़ी अहमियत रखती हैं। और ये जुमला तो आप हजरात के अजान आलिया में महफूज होगा जो मैंने बारहा कहा है, कराची में भी और यहाँ भी कह चुका हूँ और दूसरी जगहों पर भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि इस मदरसे की सबसे बड़ी और सबसे नुमायां खसूसियत यह है, बड़ी भी है और नुमायां भी। कभी कभी ऐसा होता है कि बाज़ चीज़ें बड़ी होती हैं मगर नुमायां नहीं होती, और बाज़ चीज़ें नुमायां होती हैं मगर बड़ी नहीं होती। लेकिन खुदा का शुक्र है कि यह खसूसियत बड़ी भी है और नुमायां भी मदरसा हुसैनी की, कि इस मदरसे की बुनियादी किताब कुरान है। कुरान मजीद का और मदरसे हुसैनी का रिश्ता इतना मजबूत और इतना मुस्तहकम है कि मिंबरे मजलिसे हुसैनी पर कोई ख़तीब आकर ये मुमकिन नहीं है कि वो अपनी गुफ्तगू कुरान से शुरू ना करे। अगर वो ज़िम्मेदार ख़तीब है, अगर वो वफ़ादार ख़तीब है, वफ़ादार मिंबरे हुसैनी का, अगर वो ज़िम्मेदार है, अगर वो वफ़ादार है, तो फिर वो अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कुरान से करता है। और ये याद रखिए कि जो गुफ्तगू कुरान से शुरू होती है फिर वो कुरान ही पर ख़त्म होती है, कहीं और ख़त्म नहीं हो सकती, कहीं और ख़त्म हो ही नहीं सकती। जो सफ़र कुरान से शुरू होगा वो कुरान पे ख़त्म होगा, जो सफ़र तौहीद से शुरू होगा वो तौहीद पर ख़त्म होगा, जो सफ़र अल्लाह से शुरू होगा वो अल्लाह पर ख़त्म होगा। इस मर्तबा हम भी कुरान मजीद की एक आयत से अपना सफ़र आगाज़ कर रहे हैं, और ये अजीब व गरीब आयत है। इसमें जो ख़ास मौज़ू है वो बहुत अहम है। आने से पहले, मेंबर पर आने से पहले मैं अपने अहबाब से दरियाफ्त करता हूँ कि अगर उनके जहनों में कोई मौजू है, कोई उन्वान है, तो वो मुझे बताएं,
کہ اس موضوع پر گفتگو کی جائے, اس لیے کہ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ گفتگو اس موضوع پر ہو جو موضوع معاشرے میں زیر بحث ہو. اور اگر معاشرہ ایسا ہے کہ وہ سوچتا ہی نہیں تو میں سوال کر کے مجبور کرتا ہوں کہ وہ سوچے. بہرحال چند موضوعات مجھے جو دیے گئے ان تمام موضوعات کا لحاظ رکھتے ہوئے میں نے اس آیت کا انتخاب کیا ہے. اس آیت کریمہ سے وہ تمام عنوانات پر روشنی پڑ جائے گی جو مجھے بتائے گئے ہیں. لیکن اس آیت کا ایک خاص موضوع ہے اور وہ ہے استقامت و صبر. استقامت فی الدین, استقامت علی الصراط المستقیم. استقامت, استقامت بہت اہم موضوع ہے. مضمون آیت, موضوع میں نے بتایا, مضمون الگ ہے. یہ تو میں پہلے عرض کر چکا ہوں نا کہ موضوع اور مضمون میں فرق ہے. لاہور میں گفتگو ہو رہی ہے, لاہور جو دبستان شعر و ادب رہا ہے, لاہور ایک اہم مرکز رہا ہے زبان و ادب کا. اس لیے یہاں جو بزرگ نسل ہے اور جو شائستہ نئی نسل ہے اس کو بھی بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ موضوع اور مضمون میں کیا فرق ہوتا ہے. اب ظاہر ہے کہ ناشائستہ تو اپنے کو کوئی بھی نہیں سمجھتا, لیکن اس وقت جو عالمی فضا ہے تعلیم کی, تہذیب کی, ثقافت کی, اس فضا نے ہماری کچھ اچھی قدروں کو مجروح ضرور کیا ہے, اس لیے اس طرح کی باتیں زبان پر آ جاتی ہیں. لیکن بہرحال ادبی اعتبار سے, شعری اعتبار سے موضوع اور مضمون میں جو فرق ہے وہ آپ کے سامنے میں اسی ممبر سے عرض کر چکا ہوں. مثلاً قرآن مجید کا موضوع آپ کو فوراً جواب دے دینا چاہیے تھا, جی نہیں انسان نہیں, میں بہت تفصیل سے بیان کر چکا ہوں. قرآن مجید کا موضوع توحید ہے. قرآن مجید ایک کتاب ہے اور اس کا موضوع صرف اور صرف توحید ہے. حیات اور کائنات کے جتنے مسائل ہیں تمام مسائل کو قرآن مجید نے اصل و اساس توحید پر حل کیا ہے. اسے کبھی فراموش نہ کیجیے گا آپ, یہ نقطہ آپ کے ذہن عالی سے محو نہ ہونے پائے. قرآن مجید کا موضوع توحید ہے لیکن اس میں مضامین ہزاروں ہیں. مضامین لاکھوں ہیں, بلکہ مضامین اتنے ہیں کہ جن کا ہم احصاء نہیں کر سکتے. اگر ہم احصاء کرنے پہ قادر ہو جائیں تو پھر کتاب ہو سکتا ہے کوئی دعویٰ کرے کہ تخلیق ہے ذہن بشری کی. یہ کتاب ذہن بشری کی تخلیق نہیں ہے, اور چونکہ ذہن بشری کی تخلیق نہیں ہے اس لیے اس کے مضامین کا احصاء اور احاطہ کوئی ذہن بشری نہیں کر سکتا. قرآن مجید کے مضامین نامتناہی ہیں, لا متناہی ہیں. زندگی کے جتنے مسائل ہیں, میں نے جملہ عرض کیا اور یہی جملہ غالباً پہلے بھی عرض کیا ہوگا کہ حیات اور کائنات کے جتنے مسائل ہیں ان تمام مسائل کو قرآن مجید نے ایک صرف اور صرف اصل و اساس توحید پر حل کیا ہے. تو موضوع ہے توحید قرآن کا. انسان سے متعلق دیکھیے, اب ایک جواب آیا تھا انسان, اس لیے کہ بعض مفسرین نے یہ لکھا ہے کہ قرآن مجید کا موضوع انسان ہے, ان سے اشتباہ ہوا ہے. اشتباہ تو کسی سے بھی ہو سکتا ہے,
قرآن مجید کا موضوع توحید ہے, لیکن اس موضوع کو چھیڑنے کی غرض و غایت نجات و فلاح و رستگاری انسان ہے. دیکھیں, یہ ایک علمی نقطہ ہے. اس بزم میں بہت سے اسکالرس تشریف فرما ہیں. سائنس ہے, سائنس کی کتنی شاخیں ہیں. یہ جو علوم کی شاخ در شاخ تقسیم ہوتی ہے, یہ موضوع کی بنیاد پر ہوتی ہے. یہ مسئلہ حوزہ علمیہ قم میں, حوزہ علمیہ نجف میں, مدارس علمیہ میں علم اصول کی بحث جب شروع ہوتی ہے تو وہاں بھی چھڑتا ہے, اور اس وقت زبان پر آ گیا اس لیے کہ ایک فاضل جلیل القدر حوزہ علمیہ سے جناب حجت الاسلام والمسلمین مولانا حسین مہدی حسینی صاحب تشریف فرمائے, تو ان کی موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے میں اشارہ کر رہا ہوں کہ ایک بحث بالکل ابتدا میں, اور اس بحث میں جو اساتذہ علم اصول میں درس خارج ارشاد فرماتے ہیں وہ کبھی کبھی کئی کئی ہفتے اس بحث میں صرف ہوتے ہیں, ایک دو دن نہیں, کئی کئی ہفتے صرف ہوتے ہیں, کئی کئی مہینے صرف ہو جاتے ہیں پہلے تو یہ طے کرنے میں کہ کسی بھی علم کے موضوع کے تعین کی بنیاد کیا ہوتی ہے. مثلاً علم اصول فقہ ہے, علم اصول فقہ اس کا موضوع کیا ہے, علم فقہ اس کا موضوع کیا ہے, علم منطق اس کا موضوع کیا ہے. تو موضوع کیا ہے کا جواب دینے سے پہلے یہ بتانا پڑے گا نا کہ موضوع کس بنیاد پر طے کیا جائے. پہلے وہ بنیاد طے ہو, پھر یہ طے ہو کہ موضوع کیا ہے. اور کچھ علماء اس سے بھی زیادہ بحث کرتے ہیں کہ پہلے یہ طے کریں کہ کیا کسی ایک علم کے لیے ایک موضوع کا ہونا لازمی بھی ہے کہ نہیں, یعنی کیا ایک علم میں ہم ایک سے زیادہ موضوعات پر بھی بحث کر سکتے ہیں یا نہیں. بہرحال پھر بات آگے بڑھتی ہے تو اس منزل تک آتی ہے کہ مختلف علوم میں تمایز, یعنی ایک علم کو دوسرے علم سے کیسے آپ تمیز دیں گے, فرق کیسے واضح کریں گے. وہ فرق جو آپ واضح کریں گے وہ ہوگا موضوع کی بنیاد پر, موضوع کی بنیاد پر. تو موضوع مختلف ہوں گے, ہر علم کا موضوع الگ الگ ہوگا, لیکن یہ ممکن ہے کہ مختلف علوم کے موضوعات الگ الگ ہوں لیکن غرض و غایت سب کی ایک ہو. مثلا صرف میڈیکل سائنس کی کتنی برانچز ہیں. ایک علم تشریح ہے, اناٹمی ہے, کہ جس میں اعضاء و جوارح کی تشریح اور ترکیب اس کا علم ہے, تو یہ ایک مستقل علم ہے. موضوع کیا ہے, ہیکل انسان, اعضاء و جوارح انسان, موضوع یہ ہے. غرض و غایت کیا ہے, انسان کی بھلائی, انسان کو فائدہ پہنچانا. اگر ہم اس علم پر غور نہیں کریں گے تو بحیثیت مجموعی یہ علم انسان کو فائدہ پہنچاتا ہے. موضوع ہے ہیکل جسمانی, فائدہ اور غرض و غایت کیا ہے, انسان کی رستگاری. اناٹمی سے ہٹ کر دوسرا علم ہے فیزیولوجی, موضوع ذرا سا اس کا بھی مختلف ہے لیکن فائدہ اس کا بھی یہی ہے کہ غرض و غایت اور فائدہ کیا ہے, فلاح انسانی. اسی طرح مختلف نیورولوجی, وہ بھی میڈیکل سائنسز میں سے ہے مگر موضوع اس کا الگ ہے, فائدہ اس کا ہے رستگاری ہے انسان. اسی طرح جتنی برانچز ہیں, جتنی شاخیں ہیں, سب کے موضوعات الگ ہیں مگر غرض و غایت ہے فلاح و نجاح ہو رستگاری انسان. قرآن مجید کا موضوع بھی ہے توحید مگر اس کی غرض و غایت ہے فلاح و نجاح ہو رستگاری انسان.
एक और सलावत पढ़ दीजिए मोहम्मद। मौजू तौहीद है, कुरान मजीद का मौजू तौहीद है, लेकिन फ़ायदा तौहीद का क्या है? इल्म तौहीद का फ़ायदा क्या है? इल्म तौहीद का फ़ायदा अल्लाह की तरफ राजिह नहीं होता। इल्म तौहीद का फ़ायदा रसूल की तरफ राजिह नहीं होता। इल्म तौहीद का फ़ायदा इंसान की तरफ राजिह होता है। ये जो जोर दिया गया ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, अल्लाह की वहदानियत पर यकीन पैदा करो, अल्लाह की ज़ात में शिर्क न होने पाए, कुफ्र न होने पाए, इसका फ़ायदा अल्लाह को नहीं पहुंचने वाला है। अल्लाह का दामन कुद्स बहुत बुलंद है इससे कि इंसान अल्लाह को कोई फ़ायदा पहुँचा सके। तमाम कायनात मिलकर हजरत हक सुबहानहु व तआला को कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा सकती। वो खुद मब्दा फैज़ है, वो खुद सर चश्मा फैज़ है, फैजान उधर से मुसलसल जारी है। तौहीद का इल्म हासिल करना और इस इल्म की रोशनी में अपने ज़र्फ़ को वसअत देना सिर्फ इसलिए है ताकि उस फैज़ान की, उस फैज़ान से इस्तिफादे की सलाहियत पैदा हो सके, यानी हमारे अंदर सआए वजूदी पैदा हो जाए, हमारा दामन तलब इतना वसी हो कि वहाँ से जो अता हो रही है उसकी गुंजाइश पैदा हो सके। तो मौजू कुरान है तौहीद, लेकिन मज़मून बेशुमार हैं इसमें। इस आयत करीमा में मौजू है इस आयत का इस्तिकामत। इन्नल्लज़ीन क़ालू रब्बुना अल्लाह थुम्मा इस्तकामू, बेशक जिन लोगों ने कहा कि हमारा परवरदिगार बस अल्लाह है और उसके बाद अपने इस कहे पर इस्तिकामत के साथ बरकरार रहे। जबान से कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, लेकिन कहने के बाद इस पर कायम रहे। बस दस्ते अदब जोड़ के अर्ज कर रहा हूँ, किसी के मुसलमान होने के लिए सिर्फ ये काफ़ी नहीं है कि ला इलाहा इल्लल्लाह उसने कह दिया था इसलिए मुसलमान था, देखना ये पड़ेगा कि वो ला इलाहा इल्लल्लाह पर कायम भी रहा या नहीं रहा। तारीख़ में बड़ी बड़ी शख्सियतें हैं और आज तक बाद शख्सियतों पे बहस चली आ रही है कि जनाब वो बहरहाल मुसलमान थे तो हम उनको बुरा कैसे कहें। मैं किसी और की बात नहीं कर रहा हूँ, तमाम मुसलमानों में मैं मुसलमानों के ज़मीरों से आगाह हूँ, कोई मर्द मुस्लिम कातिल हुसैन से मोहब्बत नहीं रख सकता। कोई मर्द मुस्लिम सिबत रसूल, फरजंद रसूल, फरजंद जहरा हुसैन अलैहिस्सलाम के कातिल से खुश नहीं हो सकता। मुमकिन नहीं है कि कोई मुसलमान हो और कातिल हुसैन के लिए ये तमन्ना करे, आरजू करे या दुआ करे कि अल्लाह उससे राजी हो जाए। मुमकिन नहीं है। मुमकिन नहीं है, मुमकिन नहीं है कि कोई मुसलमान हो, मुसलमान और कातिल इमाम हुसैन के लिए ज़रा ज़रा सा भी उसके दिल में गुंजाइश हो, ये मुमकिन नहीं है। मैं तमाम मुसलमानों की तरफ से कह रहा हूँ और इसीलिए मुसलमानों के सामने दोहरा रहा हूँ ये जुमला कि आपके अंदर अगर कोई शख्स ऐसा पैदा हो जाए जिसे आप मुसलमान समझते हों, हाफिज़ कुरान भी समझते हों, और वो यजीद की वकालत करे, समझ लीजिए ये मुसलमान नहीं है।
हरगेज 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 धोखा न खा जाइएगा, धोखा न खा जाइएगा। आप ये समझ के धोखा खा जाएंगे, ये तो हाफिज़ कुरान है, इतनी आयतें पढ़ता है, तारीख पढ़ लीजिए फौज यजीद में कितने हाफिजान कुरान थे। ये हाफिज भी एक दलील है कि हाँ थे। तारीख झूठ नहीं बोलती। तारीख में जब मैंने भी पढ़ा था शुरू में, बचपन में मैंने पढ़ी किताबें, इमाम हुसैन के कातिल जो आए थे उनमें बहुत से हाफिज कुरान भी थे। ताज्जुब होता था हाफिज कुरान होकर और कातिलान इमाम में कैसे शामिल हो सकते हैं। अब एक साहब टेलीविज़न पे आके खुद ऐलान करते हैं कि देखो मैं हूँ यजीद की फौज में, मैं हूँ फौज में, मैं हाफिज कुरान हूँ मगर मैं यजीद की फौज में हूँ। आज भी जब आज भी रह सकते हैं तो उस वक्त रहने में क्या मुश्किल थी। मुझे ज़रा सा भी ताज्जुब नहीं है, बिल्कुल हैरत नहीं है, मुझे तो कोई धोखा नहीं है, मैं फरेब नहीं खाता। और इसलिए अर्ज़ कर रहा हूँ, कोई भी मर्द मुसलमान जो ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहता है, वो ये समझ ले कि उसके ज़मीर में, उसके दिल में, उसके कल्ब में किसी ऐसे ग़ालिम की मोहब्बत हो ही नहीं सकती जिसका जुल्म इस दर्जा बढ़ा हुआ हो कि वो अहले बैत रसूल के साथ ज़्यादती करें। इसे एक उसूल बना लीजिए, कुल्लिया बना लीजिए। और जब वकालत बहुत होती है कि बहरहाल वो ला इलाहा इल्लल्लाह कहता था, तो ये आयत पढ़िए, इन्नल्लज़ीन क़ालू रब्बुनल्लाह थुम्मा इस्तक़ामू। सूरह मुबारक हूद में एक और आयत है और वो आयत ऐसी है कि आप रिवायतें देखें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक ताबीर है बहुत अजीब, बहरहाल ये ताबीरें हमारे लिए इबरत के लिए हैं। हुजूर ने फरमाया, चूँकि उस आयत में फस्तकिम कमा उमर्त, ऐ रसूल, ज़ाहिर मुखातब अव्वल रसूल है, ख़िताब इलाही बराह रास्त सबसे पहले रसूल से, इरशाद इलाही कि जिस तरह हुक्म दिया गया है बस उसी तरह कायम रहें, जिस तरह कमा उमर्त, जिस तरह हुक्म दिया गया है उसी तरह इस्तिकामत और इस्तिकरार रखें। हुज़ूर ने इस फ़िक्रे के लिए कहा कि इस आयत ने मुझे बूढ़ा कर दिया। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, हुज़ूर का फ़िक्र है, इस आयत ने मुझे बूढ़ा कर दिया, यानी रब अकबर का इरशाद है कि जिस तरह हुक्म दिया गया है उसी तरह ज़िंदगी बसर करें। ये जो सिरात मुस्तकीम है, बाल से ज़्यादा बारीक, तलवार की धार से ज़्यादा तेज़, इससे कदम इधर उधर ना होने पाए, इस पर ठहरना, तलवार की धार से ज़्यादा तेज़ रास्ते पर कदम जमा कर ठहरना कितना मुश्किल है, मुश्किल है या नहीं। मुतालिबा हमसे आपसे यही है, शरफ़ इंसानी बस इसी में पोशीदा है, शरफ़ इंसानी, करामत इंसानी, इज्जत इंसानी, कमाल इंसानी, नजात इंसानी, सरफराजी बशर अगर है तो सिर्फ इसमें कि जिस तरह उसे हुक्म दिया गया है उसी तरह अमल पैरा रहे। इन्नल्लज़ीन क़ालू रब्बुनल्लाह थुम्मा इस्तक़ामू, जिन लोगों ने कहा कि अल्लाह हमारा रब है, परवरदिगार है, और अपने इस कौल पर बरकरार रहे, कायम रहे, उस्तुवार रहे, उनकी शान आयत में आगे बयान हो रही है, ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु अल्ला तखाफु वला तहज़नु, उनके ऊपर मलाइका नाजिल होते हैं
उनके ऊपर मलाइका नाजिल होते हैं और नाजिल हो के ये कहते हैं कि डरो नहीं, गमजदा ना हो, ना खौफ करो, ना रंज करो, बल्कि बशारत है तुम्हारे लिए उस जन्नत की जिसका तुमसे वादा किया गया है। इसके आगे जो तसलसल है सूरह फुसलत में, वो आयतें भी जिक्र करूँगा, चूँकि आज तो अभी गुफ्तगू शुरू हुई है। लेकिन बशारतों पर बशारतें हैं, बशारतों पर बशारतें हैं। लेकिन आप मेरे उसलूब बहस से वाकिफ़ हैं, आशना हो चुके हैं कि मैं तो किसी एक फ़िक्रे पर ठहर जाता हूँ तो फिर उसी पर कई रोज़ गुफ्तगू होती रहती है। एक जुमला फिर, अगरचे मफहूम अदा हो चुका, मज़मून अदा हो चुका, आपने वो बात समझ ली जो कहना चाहता हूँ, मगर फिर बड़ी वजाहत से कह रहा हूँ जहाँ तक आवाज़ जा रही है कि ये देखिए, जब लोग वकालत करते हैं किसी बदनहाद की, किसी बदसरिश्त की, किसी काफिर की, किसी मुशरिक की, जिसने इस्लाम की नकाब डाल ली हो चेहरे पर, जब वकालत करते हैं तो बस यही कहते हैं कि ये ला इलाहा इल्लल्लाह कहता था। आप ये देखिए, जबान से ला इलाहा इल्लल्लाह कहता था या ला इलाहा इल्लल्लाह पर इस्तेकामत भी रखता था। बरसबील हिकायत आज भी बहुत से कहते हैं। मैकगिल यूनिवर्सिटी में मैं खुद गया और वहां एक क्लास अटेंड की, मैकगिल यूनिवर्सिटी मॉन्ट्रियल कनाडा में। वहाँ एक प्रोफेसर साहब थे जो यहूदी थे और वो लेक्चर दे रहे थे कि कुरान मौजज़ा है। लेक्चर का टॉपिक था कुरान मौजज़ा है, और ज़िमनन उन्होंने ला इलाहा इल्लल्लाह भी कई बार कहा, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह भी कहा। तो क्या ज़बान से ला इलाहा इल्लल्लाह कह देना काफ़ी है या दिल में एतिकाद भी होना चाहिए? आप किसके बारे में कह रहे हैं कि वो ला इलाहा इल्लल्लाह कहता था? उसके लिए ला इलाहा इल्लल्लाह हमें सिखाया किसने? ला इलाहा इल्लल्लाह सिखाया किसने? रसूल ने। रसूल की रिसालत की बुनियाद क्या थी? वही इलाही। क्या उसके लिए आप गवाही देंगे कि ला इलाहा इल्लल्लाह कहता था जो सिरे से वही का इनकार करता हो? जो कहता हो कि लाइबत बनू हाशिम बिल मुल्क फला मलकुन जा वला वही नजल। अरे ये तो बनू हाशिम ने एक खेल खेला था, एक ढोंग रचा था, वरना कोई ना मलक नाजिल हुआ था ना कोई वही आई थी। तारीख में जाके पढ़ लीजिए, क्या ये किसी और का कलाम है सिवाय यजीद के? और आज उसके इस्लाम पर बहस की जाए, और न सिर्फ ये कि इस्लाम पर बहस की जाए बल्कि ये कहा जाए कि वो अच्छा था और तारीख ने उसे गलत पेश किया है। तवज्जो रखिए, एक बात अर्ज कर रहा हूं, वही तारीख जो सीरत मुस्तफ़ा कोट करती है, वही तारीख तो यजीद के करतूत को बयान करती है। तारीख तो एक है, वही तारीख जो बयान करती है कि अल्लाह का रसूल कैसा था, वही तारीख जो बयान करती है कि आदम से लेकर खातम तक अंबिया कैसे थे, वही तारीख जो बयान करती है कि औलियाउल्लाह की ज़िंदगी कैसी होती है, वही तारीख जो बयान करती है कि सच्चे मुसलमान की ज़िंदगी कैसी होती है, वही तारीख बयान करती है कि हाकिम शाम तख्ते शाम पर बैठने के बाद क्या क्या अंजाम दिया करता था। कैसे आप किस तारीख को कह रहे हैं कि गलत तारीख ने गलत तौर पर पेश किया है? बहरहाल ये चंद जुमले ज़बान पर इसलिए आ गए कि ये मसला भी जहाँ तक आवाज़ जा रही है लोगों पर वाज़े हो जाए कि ये कहना कि गलत तारीख ने गलत तौर पर पेश किया है, किस तारीख को गलत कह रहे हैं? वो तारीख जो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की सीरत बयान कर दी है, वो तारीख जो सहाबाए किराम की सीरतें बयान कर दी है, वो तारीख गलत है? तारीख गलत नहीं है, तारीख पढ़ने वाले की निगाह गलत है।
تاریخ غلط نہیں ہے، تاریخ پڑھنے والے کا نسب اور رشتہ غلط ہے۔ بس گفتگو کو روک رہا ہوں یہاں پر۔ غالباً چند جملے میں نے گزشتہ سال بھی کہے تھے اور اس سال بھی کہے، وجہ ظاہر ہے۔ یہ جملہ ابھی میں کہہ چکا ہوں اور آپ لوگ یاد رکھیے گا، جب جھوٹ بولنے والا جھوٹ بولنے سے نہ تھکے تو سچ کو دہرانے سے تھکنا نہیں چاہیے۔ جھوٹ بولنے والا جھوٹ بولنے سے اگر نہیں تھکتا تو سچ بولنے میں بھی آپ کو تھکن کا احساس نہیں ہونا چاہیے۔ ایک ہی اصول سامنے رکھیے، بس گفتگو کو ایک کلمہ آگے بڑھاؤں، ایک ہی اصول، لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد ہمیں لا الہ الا اللہ پر استقرار، استقامت، قرار چاہیے، قیام چاہیے، قیام، پوری زندگی قیام بن جائے۔ پوری زندگی قیام بن جائے، ایسی زندگی ہو۔ ظاہر ہے کہ میں صرفی اور اشتقاقی بحث نہیں چھیڑنا چاہتا کہ استقامت یہ لفظ آیا کہاں سے، جہاں سے آیا ہے اسی لیے یہ جملہ کہہ رہا ہوں کہ پوری زندگی قیام بن جائے۔ اور کلمہ لا الہ الا اللہ اور توحید کی راہ روشن رہے اور اس پر آگے بڑھتے رہیں۔ یہ استقامت، استقامت بہت بڑی صفت ہے، اور اس صفت کو اگر سمجھنا ہو تو سوائے سیرت محمد و آل محمد علیہم الصلاۃ والسلام، اور کوئی ذریعہ اس صفت کو سمجھنے کا نہیں ہے۔ اب بس توجہ رکھیں تاکہ میں کم سے کم اصل بحث کو آگے بڑھانے کے لیے جو ضروری تمہیدی مطالب ہیں و مقدمات ہیں وہ گزارش کر سکوں۔ کسی خارجی موضوع کا بیان تو لفظوں میں ہو سکتا ہے، کوئی عمارت ہے، اس عمارت میں کتنے ایوان ہیں، کتنے ستون ہیں، کتنے طبقے ہیں، کتنے حجرے ہیں، اس کا بیان لفظوں میں ہو سکتا ہے اور پورا پورا بیان ہو سکتا ہے بے کم و کاست، بے کم و کاست یہ بیان ہو سکتا ہے۔ کسی پہاڑ کی تعریف و توصیف بیان کرنی ہو تو اس کی جو خارجی فضا ہے اس کی بے کم و کاست ترجمانی ہو سکتی ہے، ممکن ہے۔ لیکن جو صفات ہیں ان صفات کو کبھی بھی لفظوں سے نہ سمجھا جا سکتا ہے نہ سمجھایا جا سکتا ہے۔ تمام حضرات اس بات کو سمجھ لیں اچھی طرح سے، جو اوصاف ہیں انہیں لفظوں سے نہیں سمجھایا جا سکتا، نہیں سمجھا جا سکتا۔ وفا کیا ہے، وفا کیا ہے، آپ سمجھ لیجئے اور سمجھا دیجئے ڈکشنری کی مدد سے، ناممکن ہے، ناممکن، ناممکن ہے۔ یہ وفا کا کلمہ زبان پر اتفاقاً آ گیا مگر میں سوچتا ہوں کہ یہ تائید الہی ہے، اس لیے کہ استقامت کمال وفا کا نام ہے۔ استقامت کمال وفا کا نام، یا یہ کہہ دوں کہ کبھی کبھی چیز ایک ہوتی ہے، حقیقت ایک ہوتی ہے، ریئلٹی ایک ہوتی ہے، لیکن ڈفرینٹ سائنٹیفک ڈسپلنس میں ان کو ڈفرینٹ ٹرمینالوجی میں ڈیفائن کیا جاتا ہے۔ ریئلٹی ایک ہوتی ہے
मगर उसकी उसको डिफाइन करने के लिए इस्तिलाहात बदल देते हैं। तो ये कहने दीजिए कि हकीकत एक है, उसकी शरई अगर तारीफ करेंगे तो इस्तिकामत कहलाएगी, और अखलाकी मीजान में अगर तारीफ करेंगे तो वफा कहलाएगी। इल्म अखलाक जिसे वफा कहता है वही शय इल्म शरीयत में इस्तिकामत है। वफा, ये वफादारी जो है, वफा पे कई शेर जहन में आने लगे। एक तो बहुत मशहूर शेर है, सभी मशहूर शेर हैं, हज़रत अल्लामा इकबाल फरमा गए हैं कि वफा तूने मोहम्मद से तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौह कलम तेरे हैं। मगर खुदा की कसम ये इकबाल का शेर है, अनीस का नहीं, इसे समझिए। मैं शुक्र अदा करता हूँ, ना अनीस का है, ना दबीर का है, ना आले रज़ा का है, ना नसीम अमरोवी का है, ये इकबाल का शेर है, इकबाल का, कि वफा तूने मोहम्मद से तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौह कलम तेरे हैं, मोहम्मद से वफा के तकाजे क्या हैं। देखिए अखलाकी मबाहिस, मैं ये जुमला बहुत कहता हूँ, फिर कह रहा हूँ और ज़रूरतन कह रहा हूँ, इंसानी नफ्स और इंसानी ज़हन और इंसानी शख्सियत की तामीर में और उसकी तहजीब में और उसके इर्तका में, उसके नश्वनुमा में जो चीज़ें दखल रखती हैं उनमें शेर व अदब का मुतालआ भी है, शेर व अदब का मुतालआ, अदब का मुतालआ बहुत अहमियत रखता है। अलबत्ता उसकी इस्तिलाहें अपनी हैं, तबीयत में लताफत नहीं पैदा होती जब तक के इंसान में शेरियत मौजूद ना हो। नई नस्ल, देखिए टेक्नोलॉजी ने बहुत कुछ दिया है, बहुत मुफीद चीज़ें दी हैं, मगर जदीद टेक्नोलॉजी ने हमारे जवानों को, नई नस्ल को ज़बान की लताफत से महरूम कर दिया। ये बहुत की तहजीब पर ज़्यादा से ज़्यादा काम करें, वर्क करें, ज़बान की तहजीब, बच्चों को शुरू से सिखाएं बोलना कैसे है और लहजे को नर्म बनाएं, शीरीनी लहजे में मौजूद हो और हिफ्ज़ मरातिब का ख्याल रहे, बड़े से कैसे गुफ्तगू करनी है, छोटे से कैसे गुफ्तगू करनी है, बराबर वाले से कैसे गुफ्तगू करनी है, अजीज़ से कैसे गुफ्तगू करनी है, दोस्त से कैसे गुफ्तगू करनी है, दुश्मन से कैसे गुफ्तगू करनी है। शरफ इंसानी वहाँ महफूज रहता है जहाँ दुश्मन से गुफ्तगू में भी ज़बान में तलखी ना आने पाए। ज़बान, बहरहाल ज़बान की दुहाई इसलिए देता हूँ कि वफा की बात समझ में नहीं आएगी जब तक के गालिब के भी कुछ अशार न सुन लें। मशहूर शेर है, वफादारी बशर्ते उस्तुवारी असल ईमा है, दूसरा मिसरा पढ़ूंगा तो लोग कहेंगे पता नहीं इन्हें क्या हो गया है, मगर शेर है, शेर बहुत कीमती शेर है, बहुत अहम शेर है। मरे बुतखाने में तो काबे में गाड़ो बरहमन को, वफादारी बशर्ते उस्तुवारी असल ईमा है, वफादारी बशर्ते उस्तुवारी असल ईमा है। ये इस्तिकामत ही की तारीफ है, इस्तिकामत। दूसरी जगह भी गालिब ने अच्छी बात कही है, नहीं कुछ सुबह जुन्नार के फंदे में गिराई, वफादारी में शेखो बरहमन की आजमाइश है।
वफादारी में शेखो बरहमन की आजमाइश है। तस्बीह हाथ में लेना, अमामा सर पर रखना, कबा बर में रखना, अबा दोष पर रखना, मुसल्ले पर जमे रहना आसान है, वफा की सिरात पर जमे रहना बहुत मुश्किल है। वफा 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 की सिरात बहुत अहम है। ये सब तरबियती मतालिब भी हैं, तालीमी मतालिब भी हैं, इसलिए गुजारिश कर रहा हूँ। वफा और इस्तेकामत मैंने क्यों अर्ज़ किया कि ये दोनों चीज़ें जौहर में एक हैं, तवज्जो रहे, दोनों चीज़ें जौहर में एक हैं। इल्मुन्नफ्स की बहसें भी जाके देखिएगा, इल्म अखलाक की बहसें देखिएगा, सिफात की तारीफ देखिएगा। इस्तेकामत किसी हकीकत पर, किसी नज़रिए पर, किसी उसूल पर कायम रहना, तवज्जो रहे, कायम रहना। और वफादारी वो भी है कि किसी ज़ात से या किसी हकीकत से मुसलसल वाबस्ता रहना। वाज़े हैं, जौहर एक है, नेचर एक है, वास्फ एक है। शरीयत की निगाह में वो इस्तेकामत है, इल्म अखलाक की निगाह में वो वफा है। ये जो मैं जोर दे रहा हूं, ताकीद से अर्ज कर रहा हूं, इससे एक फायदा हासिल करना है जो आप तक मुंतकिल करना है। बहुत से लोग दीन पर इस्तेकामत का जिक्र करके किरदार में खुशूनत पैदा कर लेते हैं, किरदार में खुशूनत, सख्ती, सख्त मिजाजी, संग दिली तक चेहरे से मालूम होता है कि देखकर इंसान डर जाए, लहजा इतना सख्त होता है, करख्त होता है कि इंसान जल जाए, डर जाए, बच्चे जो हैं वो दहल जाएं और लोग दूर हो जाएं। इस्तेकामत के ये मानी हैं ही नहीं, तवज्जो रहे। इस्तेकामत के ये मानी नहीं है कि दीन पर इस्तेकामत के मानी है कि मिजाज में सख्ती पैदा हो जाए, नहीं, हरगिज़ नहीं। मिजाज में सख्ती अच्छा वस्फ नहीं है। इस्तेकामत दीन पर एक अच्छा वस्फ है। इन दोनों में तनाकुज का ताल्लुक है, तनाकुज वजूद और अदम की बात है। तजाद भी नहीं कह रहा हूं, तनाकुज कह रहा हूं। तजाद दो वजूदी चीजों में होता है, तनाकुज वजूद और अदम में होता है। मसलन इधर एक रोशनी है और उसके ऊपर जो फानूस है वो सब्ज रंग का है, और इधर एक रोशनी है और उस पर जो फानूस है वो सुर्ख रंग का है, तो बज़ाहिर सुर्ख और सब्ज में तबायुन या तजाद का कोई कायल हो सकता है, लेकिन तब कायल होगा जब दोनों चीज़ें वजूदी हैं। यह भी नूर है, ये भी नूर है, दो चीज़ें हैं, तब उनमें तजाद का रिश्ता होगा। नूर और जुल्मत में तजाद नहीं, तनाकुज का रिश्ता है। एक तरफ है, एक तरफ नहीं है। तनाकुज और तजाद का फर्क अच्छी तरह समझ लें, ये बड़े दकीक इल्मी निकात हैं। अब अर्ज कर रहा हूं कि दीन पर इस्तेकामत और मिजाज में खुशूनत दोनों में तनाकुज है। एक लिहाज से तजाद भी हो सकता है, मगर तजाद भी कब रवा है? न तजाद रवा है न तनाकुज। अच्छी तरह इस नुक्ते को समझें। ईमान जब किसी दिल में दाखिल होता है तो दिल नर्म हो जाता है। ईमान नूर है,
ईमान नूर है। ईमान जब किसी दिल में दाखिल होता है तो दिल रोशन हो जाता है, दिल में सोज और गुदास पैदा होता है। बाईमान लोगों की अलामत कुरान में क्या है? कुरान में बाईमान लोगों की अलामत यह है कि वो आपस में एक दूसरे के साथ रहम और शफ़क़त से पेश आते हैं। कुरान मजीद में और अलामत क्या है? बाईमान लोगों की अलामत यह है कि जब अल्लाह का जिक्र होता है और अल्लाह की आयतें पढ़ी जाती हैं तो वो बेइख्तियार रोने लगते हैं और इतना रोते हैं कि बेइख्तियार सजदे में गिर पड़ते हैं। क्या ये चीजें सोजो गुदाज़े कल्ब से हम आहंग हैं या दुरुस्ती और सख्ती और संग दिली से हम आहंग हैं? तवज्जो है। हरगिज दीन में तसल्लुब, दीन में सख्त होना, दीन में कामिल होना, इसके ये मानी नहीं है कि मिजाज सख्त हो जाए। तवज्जो रहे, मैं अभी मिसाल अर्ज करूंगा और बात बहुत वाज़े हो जाएगी आपके लिए। मुसलसल दीन की गुफ्तगू में सुनते हैं, दीन की तहरीकें चलती हैं और दीनी तहरीकात में कभी कभी सख्त रवि का एहसास होने लगता है। सख्त रवि दीन में कामिलियत और इस्तिकरार और तसल्लुक के मानी ही कुछ और हैं। अभी वाज़े हो जाएगी बात आप पर। दीन पर इस्तिकरार के मानी सिर्फ ये हैं कि जो दीन के तकाजे हों, हालात कैसे ही क्यों ना हो, वो तकाजे जरूर पूरे किए जाएं। तवज्जो है। इस जुमले को फिर सुन लीजिए, दीन में इस्तिकरार और इस्तिकामत, इसके मानी क्या है कि जो दीन के तकाजे हैं, हालात चाहे कैसे ही हों, वो तकाजे पूरे हों। मैं बहुत सी मिसालें नहीं दूंगा वरना अभी मजलिस मुनकलिब हो जाएगी। नमाज पढ़ने के हालात नहीं है, दीन में इस्तिकामत का तकाजा यह है कि नमाज फिर भी पढ़ी जाए, जैसे हालात हों उन हालात के मुताबिक, जैसे अहकाम हैं उन अहकाम पर अमल किया जाए। मसलन फिक्र की मुफसल किताबें उठाकर देखिए, कभी ये भी है शारे मुकद्दस ने कहा कि चार रकात नमाज के बजाय सिर्फ चार तकबीरें कहो, हम चार तकबीरों को चार रकात नमाज के बराबर करार दे देंगे। चार मरतबा अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, चार रकात नमाज हो जाएगी। रिवायतें उठा के देखिए, फिक्र की तफसीलात उठाकर देखिए, हालात अलग हैं, आम हालात नहीं। ये उससे भी शदीद तर हालात है जहां नमाज खौफ तालीम की गई है, उससे भी शदीद हालात। ऐसे बाज हालात हैं जहां शारे मुकद्दस ने यह तजवीज़ किया है कि चार तकबीर कही नमाज हो गई, लेकिन हमेशा नहीं। तकाजा क्या है आपसे? जब इत्मीनान नसीब हो तो नमाज उस सुकून और वकार और आदाब से अदा हो जो उन हालात का तकाजा है। इत्मीनान नसीब नहीं है, मरज है या सफर है। रब अकबर ने कहा है कसर नमाज पढ़ो, कसर नमाज पढ़ें। और यह भी ख्याल रहे कि दीन में इस्तिकरार के ये मानी नहीं है कि खुदा तो कह रहा है कसर नमाज पढ़ो, हम कहें कि हम तो पूरी पढ़ेंगे। ये मानी नहीं है। खुदा फरमा रहा है कसर पढ़ो तो कसर पढ़ेंगे, खुदा फरमा रहा है जंग के हालात में इस तरह नमाज पढ़ो, नमाज खौफ का तरीका जो खुद कुरान मजीद में तालीम फरमाया गया, हम उस तरह नमाज पढ़ेंगे। और अगर खतरनाक हालात हैं तो शारे मुकद्दस ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरीके से बयान फरमाया है उस तरीके से हम
फरीजे को अदा करेंगे, यानी हालात जैसे हों, तकाजे उस वक्त दीन के जो हों, ला इलाहा इल्लल्लाह के जो तकाजे हों वो पूरे होते रहें, ये है दीन में कमाल। मैंने आगाज तकरीर में कहा था कि ये इस्तेकामत का वस्फ, ये किसी डिक्शनरी से या किसी बयान से हल नहीं होगा, ये वस्फ है, ये आले मोहम्मद के जिंदा किरदारों से सामने आएगा। इसलिए मैं एक मिसाल दे दूं, बारहा बारहा आपने सुना है ये वाकया, मगर इस मिसाल को आप समझें कि दीन के तकाजों पर अमल करना चाहे हालात जैसे भी हों, यह है इस्तेकामत। इस्तेकामत का बदखुल्की से, खुशूनत से, संगदिली से कोई ताल्लुक नहीं है। मसलन छोटी सी बात अर्ज कर रहा हूं, दीन का तकाजा यह है, ईमान का तकाजा यह है कि एक इंसान का एहतराम किया जाए, एक इंसान का एहतराम किया जाए, दीन का तकाजा है। ये देखे बगैर कि उसका दीन क्या है, उसका मसलक क्या है, वो इंसान है, इंसान के लिए कुछ एहतराम दीन ने रखा है तो हमें वो एहतराम मलहूज़ खातिर रखना है। दीन का दूसरा तकाजा यह है कि अगर कोई इंसान आपके हक में ज्यादती करे तो ज्यादती का जवाब ज्यादती से न दिया जाए, यह दीन का तकाजा है, यह ईमान का तकाजा है ना। कोई ज्यादती कर रहा है, कोई इहानत कर रहा है, आप उसकी इहानत जवाबन ना करें। भाई जंगो जदल के मौके होते हैं, जंगो जदल के मौके होते हैं। ये मिसाल मैं इसलिए दे रहा हूं ताकि इस्तेकामत के मानी समझ में आए और फिर उस दुश्वारी को समझें। आम तौर पर इंसान, आप घर से निकले, दोस्त से तो सभी हंस के बोलते हैं, दुश्मन से कोई हंस के बोले ये बड़ा कारनामा है। क्यों बड़ा कारनामा है? दुश्मन से खुशूनत से पेश आना आसान है, दुश्मन से हुस्न अखलाक से पेश आना मुश्किल है। इस मुश्किल पर कायम रहना इस्तेकामत है। इस मुश्किल पर कायम रहना इस्तेकामत है। अब अर्ज करूं, मशहूर मिसाल, मशहूर मिसाल जबानों पर है आपकी। एक शख्स शाम की तहजीब में ढला हुआ मदीने पहुंचा, शामी एक तहजीब रही है, आज तक बाकी है, वो है जहां है, वहां की तहजीब में ढला हुआ एक शख्स आया। अब मजलिस है, मजलिस के अपने तकाजे होते हैं, मजलिस का अपना उसलूब होता है। कोई सेमिनार हो तहजीब शनासी के मसाइल पर, तब मैं अर्ज़ करूं कि शामी तहजीब किसे कहते हैं और इस्लामी तहजीब किसे कहते हैं और आले मोहम्मद की तहजीब किसे कहते हैं, मौजू अलग है, मौजू अलग है। बहरहाल वो आया और आने के बाद उसे जो कुछ भी सिखाया गया था, बताया गया था आले रसूल के बारे में, मदीने में खड़ा है हज़रत हसन मुश्तबा अलैहि सलाम के, घर के सामने खड़ा है, दरवाजे के सामने खड़ा है, और हज़रत तशरीफ़ लाए सिप्त पैगंबर, फ़र्जंद रसूल, हसन सब्ज़ कबा, हसन मुश्तबा, अपने वक्त में इंसान कामिल, अपने वक्त में इमाम वक्त, जानशीन रसूल, वसी बरहक। वो घर से बाहर तशरीफ़ लाए, उसने देखा और देखने के बाद गुस्ताखियाँ की। अब ये जो गुस्ताखियाँ की,
तो जनाब इमाम हसन अलैहिस्सलाम वहीं ठहर गए और उसकी पूरी बात सुनी और सुनने के बाद उसको उसी के अंदाज में जवाब नहीं दिया। क्यों जवाब नहीं दिया? कोई हमें अगर किसी से हमारी पहले से दुश्मनी हो तब तो बात समझ में आती है कि ये दुश्मनी में कह रहा है मुझसे कोई नुकसान पहुंचा है इसलिए ये मुझे नुकसान पहुंचाना चाह रहा है। लेकिन एक अजनबी शख्स अगर आकर दुश्नाम दे तो सोचना पड़ेगा कि मैंने तो इसका कोई नुकसान किया नहीं, ये मेरे साथ ये ऐसा सलूक क्यों कर रहा है। इसलिए दो ही सूरतें, या किसी ने इसको गलत फहमी में मुब्तला कर दिया है और या ये शख्स अपने इस अखलाक को वसीला बना रहा है, अपने इस तर्ज को वसीला बना रहा है किसी और मकसद बरारी का। दोनों सूरतों में उसी के अंदाज में जवाब देना न अक्ल व मंतिक का तकाजा है न दीन का। लेकिन आम तौर पर इंसान का रद्द अमल क्या होता है? आम इंसान का उस वक्त वो भूल जाता है कि कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह का तकाजा क्या है, उस वक्त वो भूल जाता है कि ईमान का तकाजा क्या है, उस वक्त वो भूल जाता है कि इस्लामी अखलाक का तकाजा क्या है। जब किसी ने दुश्नाम किया आप भी उसे दुश्नाम करने लगते हैं। इमाम ने गौर से सुना और सुनने के बाद मुस्कुरा के कहा कि तू अजनबी मालूम होता है। कैसा बलीग फिक्रा है! मदीने में भी अजनबी है, हसन से भी अजनबी है, बल्कि और कहूं इस्लाम से अजनबी है, ईमान से अजनबी है। तू अजनबी मालूम होता है, मुसाफिर मालूम होता है। अगर ज़ादे राह ना हो तो मैं ज़ादे राह फराहम कर दूँ, अगर ठहरने की कोई जगह ना हो तो मैं ठहरने का बंदोबस्त कर दूँ, जो भी ज़रूरतें हैं बता दे ताकि मैं पूरी कर दूँ। ये जो अमल है सरकारे सिबते अकबर का, ये अमल इस्तेकामत अलद्दीन है। इसलिए ये इस्तेकामत की मिसाल है कि असलन एक मोमिन, एक मोमिन कामिल, एक इस्लाम के ऊपर चलने वाले का किरदार यही होना चाहिए। उसके साथ हुस्न अखलाक से पेश आना मुश्किल है, उसके साथ बदसलूकी से पेश आना आसान है, मगर आसान काम ना करके मुश्किल काम हसन कर रहे हैं। यह है इस्तेकामत। इसके मानी क्या है कि इस्तेकामत के मफहूम सिर्फ ये है कि तकाजे जो दीन के हों और ला इलाहा इल्लल्लाह के हों वो पूरे होते रहें, चाहे हालात जैसे ही क्यों ना हो। हालात कुछ भी हों, मुश्किल से मुश्किल हालात हों, मगर दीन के तकाजे पूरे होते रहे, इस्तेकामत के सिर्फ ये मानी है। इस्तेकामत के ये मानी नहीं है कि अगर हम नमाज पढ़ते हैं और कोई दूसरा नमाज नहीं पढ़ता तो हमें अपने नमाज पढ़ने का घमंड पैदा हो जाए, हम उस पर एहसान जताएं, उसके सामने अपनी इबादत का जिक्र करें, अपनी रियाजत का जिक्र करें, हम अपने हुस्न किरदार का जिक्र करें। नहीं, ये इस्तेकामत नहीं है। या उसकी इहानत करें, उसकी तौहीन करें, उसकी दिलाजारी करें, नहीं। इस्तेकामत अलद्दीन के ये मानी ही नहीं है। और इसलिए ये याद रखा जाए कि इस्तेकामत के साथ भी हुस्न अखलाक बाकी रखा जा सकता है। हरगिज जहन में ये ना आए कि इस्तेकामत के मानी है कि मिजाज में, लहजे में, किरदार में खुशूनत पैदा हो जाए। बस आज तमहीद में यहाँ तक गुफ्तगू पहुँच गई और तकरीबन एक घंटा गुजर गया, लेकिन मैंने अभी सिर्फ एक बात वाज़े की है कि इस्तेकामत की तारीफ क्या है। दीन पर इस्तेकामत के मानी है कि कैसे ही हालात क्यों ना हों, मगर जो दीन के तकाजे हैं, जो ला इलाहा इल्लल्लाह के तकाजे हैं, वो पूरे होते रहें। और फरमा रहे हैं आप, इबादात से लेकर मुआमलात तक, रुसूम इबादात से लेकर मुआमलात ज़िंदगी तक,
रोजमर्रा के मामला तक, उसूल दीन से लेकर फुरूए दीन तक यही कैफियत रहे। इसका नाम है इस्तेकामत अला दीन। और इसकी सबसे बड़ी और नुमाया मिसाल, पैगंबर तो अपनी जगह हैं, पैगंबर से बड़ी कोई मिसाल नहीं हो सकती, मगर 12 इमामों में दस्ते अदब जोड़कर अर्ज कर रहा हूं, सबसे बड़ी मिसाल सैयद सज्जाद की है। अभी जरा सब्र और ज़ब्त से काम। ये तीन मजलिस हैं जो जनाब ज़ैनुल आबिदीन सैयद साजदीन अली इब्न अल हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए मखसूस हैं। आप समझें कि इमाम में सैयद सज्जाद ने दीन को, इस्लाम को, मिल्लत को और पूरी बशरियत को क्या सलीका सिखाया है। सलीका क्या सीखा, उनके फ़ज़ाइल, उनके मसाइब, उनकी दुआएं, उनका रिसालतुल हुकूक़, उनके खुतबात, उनके मवाइज, बहुत है कलाम इमाम का, बहुत है कलाम इमाम का। इमाम के मामूलात में ये था कि मस्जिद नबवी में हर जुमे को ख़ास तौर पर दर्स कहा करते थे, वाज कहा करते थे। मस्जिद नबवी में रोज़ाना एक नशस्त अलग हुआ करती थी जिसमें आप दर्स कहा करते थे। रोज़ाना नशस्त जो थी वो खुसूसी हुआ करती थी जिसमें आप दर्स कहा करते थे। रोज़ाना नशस्त जो थी वो खुसूसी दर्स हुआ करता था। जुमे की नशस्त जो थी वो अमूमी दर्स हुआ करता था। उनमें से बाज़ दुरूस अल्लामे थिक़तुल इस्लाम मुहम्मद इब्ने याकूब कुलैनी ने काफ़ी में नकल किए हैं, तफसीलात के साथ, हवालों के साथ। जनाब सैयद सज्जाद एक मदरसा थी आपकी ज़ात, एक मदरसा थी आपकी ज़ात, लेकिन आपकी रविश है ज़िंदगी, सीरत, उस सीरत से अगर कोई एक कलमे में बताना चाहें आप कि सैयद सज्जाद ने इंसान को क्या सबक सिखाया, तो सिर्फ एक सबक है और वो है इस्तेकामत अला दीन, दीन पर इस्तेकामत। बस अब मेरी भी मजबूरियां आप समझें, मेरी मजबूरियां समझें कि मैं अगर फवाइल भी पढ़ना चाहूं तो आपकी गिरियाओ बुका की आवाज़ें बुलंद हो जाती हैं और ये बात दूसरों की समझ में नहीं आती, लोगों की समझ में नहीं आती कि ये कैफियत क्या है। यानी मैं कुछ भी कहूं मगर बस नाम सैयद सज्जाद ज़बान पर आता है तो गिरिए का आगाज़ हो जाता है। खुदा आपकी उम्रों में और आपके ईमान में खूब बरकत आता था। अल्लाह ने ये आँखें अता ही की हैं गिरिया करने के लिए, खौफ खुदा में गिरिया, इश्क रसूल में गिरिया, मवद्दत अहले बैत रसूल में गिरिया। बस इसीलिए आँखें इसीलिए मिली। इल्मी मतालिब तो चश्मे बातिन से, दिल की आँखें जो हैं वो इल्मी मतालिब से ताल्लुक़ रखती हैं, आकल की आँख इल्मी मतालिब से ताल्लुक़ रखती है। इल्म हासिल करने के लिए आकल की आँख और दिल की आँख चाहिए और वह अता की है अल्लाह ने। ये जो आँखें चेहरे पर दी हैं ना, इनकी सारी पूंजी ही आंसू हैं, इनकी पूंजी ही आंसू है। और ये आंसू जब भी अल्लाह ताला ने जो चीज़ अता की है उसका कोई मसरफ रखा है, ये आंसू दिए हैं तो इनका मसरफ है गमे हुसैन में रोना। रोइए, इश्क के तकाजे पूरे कीजिए, लेकिन मैं अपना मज़मून बाकी रखूँगा, बस चंद जुमले मज़मून बाकी रखूँगा, बाकी इंशाल्लाह गुफ्तगू कल बढ़ेगी आगे। आज सिर्फ तमहीद कायम हुई है। इस्तेकामत वो वस्फ है, वो सिफत है, वो क्वालिटी है, वो एट्रीब्यूट है कि जो सिर्फ जिंदा किरदारों से समझ में आ सकता है। और ये वस्फ सबसे ज़्यादा नुमाया तौर पर जिसने समझाया वो सैयद सज्जाद। क्या है इस्तेकामत, शान इस्तेकामत देखिए। तीन ही दिन है, तीन दिनों में मुझे
आपके फजाइल भी पढ़ने हैं और आपके मसाइब भी पढ़ने हैं, तो आज कहाँ से गुफ्तगू शुरू करूँ? सैयद सज्जाद के मसाइब कहाँ से पढ़ूँ? सैयद सज्जाद की सबसे बड़ी मुसीबत ये थी कि उनके रहते हुए करबला में हुसैन शहीद हो गए। ये तो पहली मुसीबत है, सज्जाद की पहली मुसीबत, और इसका आपने इजहार किया है, इसका आपने इजहार किया है। आपकी शजाअत बयान करूं? शजाअत बयान करूं? 9 मुहर्रम को सैयद सज्जाद ने ज़िरह से बितन फरमाई, असलहा लगाया, अपने घोड़े पर बैठे और मैदान करबला में इधर से उधर, एक मर्तबा आपने दौरा किया मैदान का। आपकी शजाअत का अंदाज ये था कि फौजों पर रौब छा गया और अस्हाब इमाम हुसैन ने आकर इमाम हुसैन से कहा, आका मुबारक हो, जिसके पास ऐसा शुजा बेटा मौजूद हो। मैं तो इमाम की शुजाअत पढ़ रहा हूँ, मैं कैसे फजाइल पढ़ूँ? मगर आप गिरिया करें, आका ऐसा शुजा बेटा जिसके पास मौजूद हो, उसकी फतह तो यकीनी है, कल मैदान का नक्शा ही कुछ और होगा। लोग इमाम की तारीफ कर रहे थे, सैयद सज्जाद की तारीफ कर रहे थे, इमाम हुसैन की आंखों से आंसू रवा, इसलिए कि अभी सबको मालूम नहीं कि मशीयत इलाही क्या है। शब भर में सैयद सज्जाद की तबीयत मुनकलिब हो गई, सुबह उठे तो बीमार उठे, तब शदीद था, उठ नहीं सकते थे, सुबह आशूरा, लेकिन फिर भी इस्तेकामत की कैफियत ये थी कि जब जनाब इमाम हुसैन ने आवाज इस्तेगासा बुलंद की है तो जनाब सैयद सज्जाद ने भी एक मर्तबा कहा, फूफी अम्मा ये बाबा की आवाज है, बाबा मदद के लिए बुला रहे हैं, फूफी मुझे मेरी तलवार दे दे, मुझे नेजा दे दे। कोहनियों पर जोर लगाकर उठे। अब बाज रिवायतों में है कि खैमे से बाहर निकले, मुतबर रिवायतों में, ज़ईफ रिवायत नहीं पढ़ रहा हूं, खैमे से बाहर निकले, हाथों में शमशीर है, एक हाथ में नेजा है। इमाम हुसैन ने देखा, फौरन खैमे की तरफ आए, बेटा तुम वापस चले जाओ, बेटा ये सिलसिला इमामत को बाकी रहना है, बेटा नस्ल रसूल को बाकी रहना है, बेटा तुम्हारे लिए कारनामे और हैं, मैं शुहादा के कारवा का सालार हूं, तुम ओसरा के कारवा के सालार। शहीदों का काफिला सालार मैं हूं, असीरों के काफिला सालार तुम। सैयद सज्जाद वापस आ गए खैमे, उसके बाद फिर रिवायत है, उसके बाद फिर आपने एक कोशिश की है, इमाम से खुद कहा, बाबा ये कैसे मुमकिन है कि मैं बाकी रहूं और आप शहीद हो जाएं? दिक्कत नज़र से आप मकातिल पढ़ें, तारीख पढ़ें, फिर अंदाज़ा होगा कि इस ख़ानदान के अफराद में शहीद होने का कितना जज्बा था, शहीद होने का जज्बा। तो बस ये जुमला याद रखिएगा छोटे छोटे, कि सैयद सज्जाद की सबसे बड़ी मुसीबत और सबसे पहली मुसीबत ये है कि वो जिंदा रहे और हुसैन शहीद हो गए, ये पहली।
दूसरी मुसीबत सैयद सज्जाद खैमे में है और बीबियों के खैमे में आग लग गई। एक खैमे में आग लगी, बीबियां दूसरे खैमे में आईं, दूसरे खैमे में आग लगी, बीबियां तीसरे खैमे में आईं, तीसरे खैमे में आग लगी, बीबियां चौथे खैमे में आईं, यहां तक के बीबियां उस खैमे में आ गई जहां सैयद सज्जाद है। और अब बहैसियत इमाम सबसे पहला हुक्म जो इमाम ने दिया है वो सबसे बड़ी मुसीबत है इमाम की, इसलिए कि बीबी जनाब ज़ैनब आगे बढ़ी और उन्होंने फरमाया बेटा बेटा तुम इमाम वक्त हो, बताओ हम जलते हुए खैमों में जल के मर जाए या बेरिदा खैमों से बाहर निकल जाए। अजरकुम अला अल्लाह, अजरकुम अला अल्लाह। इमाम की मुसीबत, इमाम क्या जवाब दे? इस्तिकामत अला दीन। खोफी अम्मा इस वक्त जान बचाना वाजिब है, अरे बेरिदा खैमों से निकल जा। तमाम बीबियां निकल गईं मगर ज़ैनब खैमे से नहीं निकली। दुश्मन फौज का वकायअ निगार ये लिखता है, दुश्मन फौज का रिपोर्टर ये लिखता है कि मैं देख रहा था कि खैमे से शोले बुलंद हो रहे थे और एक बीबी थी जो खैमे से निकल नहीं रही थी, और फिर मैंने देखा वो निकली और दोबारा खैमे में चली गई। मैंने आवाज दी कि क्या जल के मर जाने का इरादा है? उस बीबी ने कोई जवाब नहीं दिया। अब जो मैंने देखा वो शोलों के दरमियान से निकली तो पुष्पार बारे अमानत लेकर निकली। अजरकुम अल्लाह। एक दो जुमले और कहने दीजिए मुझे। तीन शबे हैं, तीन शबे सैयद सज्जाद के लिए, ये तीन शबे वक्त हैं। कितनी बड़ी मुसीबत है सैयद सज्जाद की, कितनी बड़ी मुसीबत है कि ज़ैनब सज्जाद को अपने शाने पर उठाकर ला रही हैं और बस। अब एक फिक्रा अर्ज कर दूं और गुफ्तगू को ख़त्म कर दूं। क्या आजमाइश थी सैयद सज्जाद की। सुबह आशूर से असर आशूर तक सारी कुर्बानियां हुसैन ने पेश की, अकबर को अल्लाह की बारगाह में हुसैन ने पेश किया, असगर को अल्लाह की बारगाह में हुसैन ने पेश किया, कासिम को अल्लाह की बारगाह में हुसैन ने पेश किया, औनो मोहम्मद को अल्लाह की बारगाह में हुसैन ने पेश किया, हुसैन को अल्लाह की बारगाह में किसने पेश किया है? बस सैयद सज्जाद के लिए ये भी मुसीबत है, बहुत बड़ी मुसीबत। जो फरीजा सैयद सज्जाद को अंजाम देना था वो ज़ैनब ने अंजाम दिया। सैयद सज्जाद नातवां थे, ज़ैनब कत्लगाह तक गई, उस नशे में गई और हुसैन का लाशा हाथों पर उठाया और कहा अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन्ना हाज़ल कुर्बान, महबूद हम अहले बैत की तरफ से ये कुर्बानी कबूल कर। इन्ना लिल्लाह व इन्ना
رضاً بقضائه وتسليماً لأمره. پروردگار معبود ہماری اس عبادت عزا کو قبول فرما. معبود ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما. پروردگار ہمیں کلمہ توحید کا وفادار بنا دے. معبود ہمیں مقام ختم نبوت کا وفادار بنا دے. پروردگار ہمارے دلوں کو, ہمارے ضمیروں کو, ہمارے قلوب کو اس اشک عزا سے پاک کر دے. اس اشک عزا کے طفیل میں ہمیں طہارت باطنی عطا فرما, طہارت ظاہری میں بھی کمال عطا فرما. معبود ہمیں صراط مستقیم پر گامزن رکھ. پروردگار ولی عصر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت کا پرچم لہرا.